एंड आप लोग भी सोच रहे होंगे ये चूतिया देखिए, ये देखिए, व्हाट द हेक, तमीज नहीं है इन लोगों को चलाने का यार। Don't panic. Okay sir. Calm down. Take a deep breath. Calm down. कहाँ से आ जाते, उनका रूट था उधर, आ गया है इस तरफ से, जबकि उधर गाड़ी भी नहीं आ रहा था। ये ट्रक शायद लेफ्ट लेगा, नो सिग्नल नथिंग, कुछ नहीं देते हैं लोग। पीछे से भी गाड़ी आ रहा है। आई डोंट नो व्हाई दे मेक दिस मिस्टेक्स। ये विक्रम वाली जो टेम्पो है, ये आसाम में बस एक ही जगह में देखा हूँ। आई डोंट नो कि और भी जगह में हो सकते हैं, लेकिन शिवसागर डिस्ट्रिक्ट में ये चीज़ मिलता है वहाँ पे। तो यूपी लखनऊ में एंड आसाम के शिवसागर डिस्ट्रिक्ट में मैं ये चीज़ देखा हूँ, लाइकनेस। तो यार याद आ जाता है अपना शिवसागर का, क्या कर सकते हैं। एनीवे, लुक एट द व्यू गाइस। मैं यहाँ पे हमेशा आता हूँ, कभी कभी राइड के जब भी मन करता है मैं आ जाता हूँ इधर। एंड दिस प्लेस इज़ रियली गुड, राइड करने में बहुत मज़ा आता है। कभी कभार यार अकेले अकेले आओ, यहाँ पे घूमो, rev up your engine, मज़ा आता है यार। लुक एट द प्लेस। इधर पैडी फील्ड्स वगैरह है एंड इधर घरे भी है, लेकिन बीच में जो रोड है, वाह, ऑसम। मस्जिद हियर, कृष्णा। और हॉर्न के बारे में तो इन लोगों को सिखाओ ही मत यार। Noise pollution, total noise pollution. They are really misusing the horn, you know. In the ये देखो, इनको देखो जरा। खुद अच्छे से चलाओ, बी सेफ, राइड सेफ। एंड वही है कि खुद के ऊपर ध्यान रखो। इधर उधर से बंदे आ सकते हैं, कोई भी आ सकता है। लाइफ इज मोर इम्पोर्टेंट गाइज, दैट्स इट। ये है भीड़, डीबीडी की भीड़।
एक दिल्ली से है, एक यूपी 32। पेट्रोल ख़त्म हो गया होगा।